दिस फेस मास्क कंटेन नेचुरल इंग्रेडिएंट वेरी बिना वाटर, जो आपके जिल्द को नरम और मुलायम बनाता है, जिल्द को ताजगी देता है और टिश्यूज को मजबूत करता है और स्किन के टोन को कंट्रोल करता है। सबसे इम्पॉर्टेंट बेनिफिट आपके फेस से ऑयल को रिड्यूस करता है। सिर्फ 10 मिनट में आपकी स्किन को बनाए फ्रेश, नीट एंड क्लीन। लव नेचर क्लैरिफाइंग फेस मास्क का टेक्सचर कुछ इस तरह से है। आपने इस फेस मास्क की थिक लेयर अपने फेस के ऊपर अप्लाई करनी है और 10 मिनट्स के लिए आपने छोड़ देना है और देन आपने अपने फेस को वॉश कर लेना है और मैजिकल रिजल्ट्स आपके सामने होंगे। 30 ml क्वांटिटी